भाई साहब यहाँ पर बंदर बैठे हैं, देख सकते हैं आप। और ये तो हमें कुछ अजीब सा देख रहा है भाई। मजाक उड़ाओगे कि किसी के पास कोई ब्रांड नहीं है तो? देखो ना हमें कैसे देख रहा है ये, कैसे देखो ये कैसा देख रहा है हमको। ओ भाई साहब ये तो पोज दे रहा है यार। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। तो देख सकते हैं गाइस कैसा देख रहा है एकदम कैमरा की ओर। ओ भाई छोटा मंकी यार। इसकी गारंटी मैंने दे। ओ भाई साहब